दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। तो आज हम बात करेंगे स्टीयरिंग के नॉइज़ के बारे में। स्टीयरिंग नॉइज़ एक कॉमन इशू है हर एक गाड़ी में। तो देखिए, इस गाड़ी में स्टीयरिंग नॉइज़ हो रहा था, जिसके लिए हमें इसका स्टीयरिंग बॉक्स पूरा बाहर निकालना पड़ा और इसका जो रैक पिनियन रहता है उसको मेंटेनेंस करना पड़ता है। उसको ग्रीसिंग किया, उसको मेंटेनेंस किया और अंदर जो बेरिंग रहता है उसको रिप्लेस किया और रिप्लेस करने के बाद यहाँ पे स्टीयरिंग को हमने गाड़ी में वापस फिट किया और वापस फिट करने के बाद जो स्टीयरिंग का नॉइज़ है वो नॉइज़ अभी सॉल्व हो चुका है और गाड़ी अभी ओके है। तो ऐसे ही और कार नॉलेज वाले वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।